स्पेशल टास्क फोर्स की टीम ने तस्करी से पहले भारी मात्रा में अवैध कफ सिरप जब्त किया है। साथ ही इस घटना में एक व्यक्ति को गिरफ्तार भी किया गया है। आरोपी का नाम सुभाष सिंह है। वो पूर्व मिदनापुर का रहने वाला बताया गया है। जानकारी के अनुसार गुप्त सूत्रों के आधार पर स्पेशल टास्क फोर्स की टीम ने सोमवार को फुलवारी घोसपुकुर बाईपास इलाके में अभियान चलाकर एक ट्रक को रोका। इसके बाद ट्रक में तलाशी के दौरान 30,000 अवैध कफ सिरप के बोतल बरामद की गई। इस घटना में ट्रक के मालिक को गिरफ्तार किया गया है। एसटीएफ सूत्रों के अनुसार बरामद कफ सिरप की बाजार कीमत 60 लाख रुपए है। वहीं अवैध कफ सिरप को दलखोला से त्रिपुरा ले जाया जा रहा था। फिलहाल आरोपी को एनजेपी पुलिस को सौंप दिया गया है, जिसके बाद आज आरोपी को जलपाईगुड़ी अदालत में पेश किया गया है। मूड ऐसा बदल गया, माहौल घर का चमक गया। मूड यूं बदल गया, माहौल घर का चमक गया। मूड ऐसा बदल गया, माहौल घर का चमक गया। सूर्या के नए स्मार्ट लाइट्स, सूर्या सबको मूड में ले आए। रेडी? सानी दा पा म ग म धा पा म ग म धा पा नी सा। इतनी कम आवाज। सूर्या के नए मिक्सर ग्राइंडर्स लो नॉइज और कम वाइब्रेशन के साथ सूर्या सबको मूड में ले आए।